Good morning, students. Today we are going to read our story Neha's Alarm Clock. Without wasting time, let's start. Narrator. Ring, ring, ring. Off goes the alarm clock at 6 in the morning. The alarm clock rings at 6 a.m. in the morning. सुबह के 6 बजते ही जो अलार्म क्लॉक है उसने बजना स्टार्ट कर दिया. नेहा मेक्स ए फेस एंड कवरिंग हर ईयर्स विद ए पिलो. नेहा मेक्स ए फेस, नेहा मुंह बनाती है और अपने ईयर्स को पिलो से वो कवर कर लेती है. स्नगल्स अंडर द वार्म ब्लैंकेट. स्नगल्स मीन ए पोजिशन वेयर वी फील कम्फर्ट. स्नगल्स अंडर द वार्म ब्लैंकेट. वह अपने आप को क्या ब्लैंकेट में स्नगल्स कर लेती है. बट शी नोज शी हैज़ टू गेट अप. बट शी नोज शी हैज़ टू गेट अप. शी मटर्स टू हर सेल्फ. वह अपने आप से मटर्स मीन टू स्पीक इन लो साउंड और लो वॉइस. अपने आप से लो वॉइस में बात करती है नेहा. दिस अलार्म क्लॉक ऑलवेज रिंग्स एट 6 एंड पुल्स मी आउट ऑफ द बेड. नेहा बोलती कि ये दिस अलार्म क्लॉक से रिंग्स ऑलवेज एट 6 यानी 6 ओ क्लॉक ये जो क्लॉक है अलार्म क्लॉक है वो रिंग करती है. एंड पुल्स मी आउट ऑफ द बेड और मेरे को बेड से क्या है बाहर निकाल देती है. इट्स सो अनफेयर. वो बोलती इट्स सो अनफेयर, ये तो बहुत रोंग है. ओ हाउ आई वुड लव टू स्लीप ए लिटल लॉन्गर इन द मॉर्निंग. वो क्या बोलती है हाउ आई वुड लव टू स्लीप ए लिटल लॉन्गर इन द मॉर्निंग, कि वह मॉर्निंग में उसको लेट तक सोना कितना अच्छा लगता है. वो ये बोलती है आई विश दिस क्लॉक वुड फॉरगेट इट्स जॉब सम टाइम. वो क्या विश करती है सी विश दैट क्लॉक वुड फॉरगेट इट्स जॉब सम टाइम. वो चाहती है कि उसकी जो क्लॉक है वो कुछ टाइम के लिए अपना काम करना बंद कर दे. नरेटर. समथिंग फॉल्स. नेहा स्माइल्स. कुछ गिरता है, कुछ गिरने की साउंड आती है. नेहा स्माइल्स. नेहा स्माइल करती है. नेहा. ओ माई क्लॉक हैज़ फॉलन. नेहा बोलती मेरी क्लॉक क्या हैज़ फॉलन. हाउ हैप्पी आम. उसकी क्लॉक गिरने के बाद नेहा बहुत बहुत ज़्यादा हैप्पी होती है. टुमारो आई कैन गेट अप लेट. वो क्या बोलती है अपने आप से बोलती कि दैट टुमारो शी विल गेट अप लेट, कि सुबह अगली सुबह नेक्स्ट मॉर्निंग क्या वो लेट उठेगी. नरेटर. नेक्स्ट मॉर्निंग देयर इज़ नो अलार्म सो नेहा स्लीप्स एंड स्लीप्स. नरेटर बोल रहे हैं कि नेक्स्ट मॉर्निंग देयर इज़ नो अलार्म. अलार्म हैज़ फॉलन दैट नाउ देयर इज़ नो अलार्म सो नेहा स्लीप्स मोर एंड स्लीप्स. नेहा क्या है नेहा कीप स्लीपिंग. नेहा सोई रहती है. द स्मॉल chirpy birds. The small chirpy birds which come to the window sill every morning find Neha still sleeping. अब कुछ बर्ड्स हैं जो नेहा की विंडो सिल है, जो विंडो सिल है उसके ऊपर बर्ड्स आते हैं और चिर्प की साउंड वो निकालते हैं. वो उनको आके देखते कि नेहा अभी भी क्या है सोई हुई है. बर्ड्स. वेक अप डियर वेक अप फास्ट. अब बर्ड्स क्या बोलते हैं वेक अप डियर वेक अप फास्ट, कि डियर जल्दी उठो. नरेटर. नेहा गेट्स अप विद ए स्टार्ट. अब नेहा क्या है नेहा उठ जाती है. नेहा. ओ नो इफ़ इट्स नॉट द अलार्म क्लॉक इट्स दीज बर्ड्स वाई डोंट दे लीव मी अलोन. अब नेहा बोलती है कि पहले अलार्म क्लॉक मेरे को उठा देती थी लेकिन अब ये बर्ड्स है जो मेरे को उठा देते हैं. वाई डोंट दे लीव मी अलोन, ये मेरे को अकेला क्यों नहीं छोड़ देते, ये नेहा बोलती है. नरेटर. इवन दिस wish of Neha's comes true. The next morning there is not only no alarm clock, there are no birds either. नेहा की ये विश भी क्या है कंप्लीट हो जाती है. अब अगले दिन न तो अलार्म होती है न ही वो बर्ड्स होते हैं. बट देयर इज़ समवन एल्स हु डज नॉट वांट हर टू मिस द स्कूल बस. लेकिन अब भी कोई है जो नहीं चाहता कि नेहा की स्कूल बस मिस हो जाए. कैन यू गैस हु इट इज़. क्या तुम बता सकते हो, गैस कर सकते हो कौन है वो. द बिग ब्राइट सन. दैट इज़ द बिग ब्राइट सन. ही फील्स नेहाज रूम विद ए वार्म स्माइल. वो नेहा के रूम को वार्म स्माइल से क्या फिल कर देता है. नेहा. ओ माई आइज नाउ इट्स द सन वेकिंग मी अप. अब नेहा क्या बोलती है माई आइज़, उसकी आइज़ पे जो सनलाइट आके गिरती है तब बोलती ओ माई आइज़ नाउ इट्स द सन वेकिंग मी अप. वो क्या बोलती है कि अब सन ने मेरे को वेकअप कर दिया, मेरे को उठा दिया. वाई कांट ही लेट मी बी. वह मेरे को क्या है अकेला क्यों नहीं छोड़ देता, मेरे को सोए हुए मेरे को और सोना है, मेरे को सोए हुए क्यों नहीं छोड़ देता. नरेटर. इवन दिस विश ऑफ नेहा कम्स ट्रू. और नेहा की ये विश भी क्या है कंप्लीट हो जाती है. नेक्स्ट मॉर्निंग द सन इज बिहाइंड द क्लाउड्स. नेक्स्ट मॉर्निंग क्या होता है जो सन है वो क्लाउड्स के बिहाइंड होता है.
So Neha snores till she hears her mother's voice. Neha snores. Snores mean a साउंड विच यू मेक ड्यूरिंग स्लीपिंग. जब सोते टाइम एक साउंड निकालते हैं ना, जिसको हिंदी में खराटे बोलते हैं. तो स्नोर्स मीन खराटे. नेहा स्नोर्स टिल शी हियर्स हर मदर्स वॉइस. नेहा नेहा खराटे मारते रहती है जब तक उसे उसकी मम्मी की आवाज़ सुनाई नहीं देती. मदर वेक अप स्लीपी हेड. स्लीपी हेड मीन्स लेजी पर्सन. वेक अप स्लीपी हेड, यू विल मिस द बस. उसकी माँ बोलती है वेक अप बेटा, वेक अप. स्लीपी हेड, यू विल मिस द बस. वेक अप अदरवाइज यू विल मिस द बस. नेहा ओ नो, वाई डज मदर हैव टू वेक मी अप. अब नेहा अपनी मम्मी को बोलती है, नेहा अपने आप से बोलती है वाई डज मदर हैव टू वेक मी अप, कि मदर अब इस टाइम मदर ने मेरे को वेकअप क्यों कर दिया, मेरे को उठा क्यों दिया. नरेटर देर इज़ नो escape नाउ. नेहा गेट्स अप एंड गेट्स रेडी. कैन यू इमेजिन what happens the next day. Neha wakes up with a start. Her watch says it's 6 o'clock. Narrator, look at this paragraph again. Narrator, there is no escape now. Escape मतलब बचना है. There is no escape now. अभी क्या है, बचने का अब कोई बचाव नहीं है. नेहा गेट्स अप, नेहा उठ जाती है. एंड गेट्स रेडी, और रेडी हो जाती है. कैन यू इमेजिन, क्या तो इमेजिन कर सकते हो. व्हाट हैपन्स the next day. What happens that next day? Neha wakes up with a start. Her watch says it is 6 o'clock. She calls out her mother. नेहा वेक्स अप विद स्टार्ट. नेहा फिर से अगले दिन उठ जाती है और अपनी क्लॉक को देखती है. क्लॉक में टाइम 6 o'clock. नेहा कॉल्स आउट हर मदर. नेहा अपनी मदर को कॉल करती है. नेहा माँ हु वोक मी अप टुडे. अपनी माँ को पूछती है कि हु वोक मी टुडे. नरेटर मदर स्माइल्स. मदर हु एल्स, यू ऑफ कोर्स. इस टाइम उसकी मदर बोलती है कि नो वन वेक यू अप, यू योर सेल्फ वेक अप. हु एल्स, यू ऑफ कोर्स. उसने कहा कि तुम खुद उठी हो, तुम्हें किसी ने नहीं उठाया है. लाइन नंबर 3. नेहा बट आई वॉज स्लीपिंग, हाउ कुड आई. नेहा बोलती बट आई वॉज स्लीपिंग, हाउ कुड आई. नेहा बोलती कि मैं तो सो रही थी, मैं कैसे उठा सकती हूँ. मदर नाउ टेल मी, वाई डू यू ईट योर लंच एवरी डे एट 1 in the afternoon. अब उसकी मम्मी बोलती है कि ये बताओ कि तुम आफ्टरनून में एक टाइम लंच क्यों खाते हो. नेहा आई फील हंग्री, क्योंकि नेहा बोलती है कि बिकॉज आई फील हंग्री. मदर वाई डू यू स्लीप एट 9 एवरी नाइट. नाउ मदर सेज आस्क्ड हर वाई यू स्लीप एट 9 एवरी नाइट, कि तुम रात को 9 बजे कैसे सो जाती हो. नेहा बिकॉज आई फील स्लीपी. और नेहा क्या बोलती है, बिकॉज आई फील स्लीपी, कि उसको नींद आती है तब सो जाती है. मदर देर इज़ ए क्लॉक इनसाइड यू विच टेल्स यू व्हेन टू ईट. उसकी मम्मी बोलती है मदर देर इज़ ए क्लॉक इनसाइड यू. वो बोलते हैं कि देर इज़ ए क्लॉक इनसाइड यू, कि नेहा के अंदर भी, हम सब के अंदर ऐसे ही जैसे नेहा के अंदर भी एक क्लॉक है विच टेल्स यू वैन टू ईट, जो बताती है कि वैन टू ईट, वैन टू स्लीप एंड वैन टू वेक अप. जो अपने अंदर एक क्लॉक है वो बताती है वैन टू ईट, वैन टू स्लीप एंड वैन टू वेक अप. नेहा ओहो आई बेटर रस नाउ, आई डोंट वांट टू मिस द बस. अब नेहा जल्दी करती है और बोलती है कि मैं बस को मिस करना नहीं चाहती. मदर रिलैक्स टुडे इज़ संडे. ओह, उसकी मदर बोलती है रिलैक्स टुडे इज़ संडे. नेहा ओह हो, नेहा बोलती ओह, नेहा फॉरगेट दैट टुडे इज संडे. Adopted from Neha's alarm clock by Girija Rani Asthana. This is our story. I hope that you understand this story. Next working day we shall complete our new words and exercise of this story. Okay, bye.